mid-wicket position and long leg. First delivery this time after backward thumps it. That's a lovely shot, and Kamran Akmal has started where he left in the game in which he scored 150. And bowls, and this time lovely shot, two backward point. Ball is racing towards the boundary. Another boundary, so both the bats are end. To butt. Turned away. This is going to go to the boundary. Yes, it is. And introducing Khalid Usman, who's just bowled two deliveries and has conceded 12 runs already. I'm not quite sure whether that way. Khalid Usman to the newcomer Aslam, and that's going to go for four, because that ball was for Kamran Akmal ne kiya tha. Chakkar ke fielder ko aage bulaya gaya slip mein. देखा जा सकता है फील्डर को और अदनान अकमल क्या स्टंप कर चुके हैं. समी असलम के खिलाफ बहुत ज्यादा पूरे एतमाद है. टेलीविजन अंपायर से पूछा है आसिफ याकूब ने फील्ड अंपायर से, क्योंकि अपनी क्रीज छोड़ दी थी. फंबलिंग जरूर की अदनान अकमल ने, लेकिन सेकंड अटेम्प्ट में आउट किया, मगर फर्स्ट बेस स्टंप से उठती हुई नजर आ रही है जो वापस बैट के लिए आए क्रीज में. आउट के चांसेस होंगे ये, यकीनी तौर पर आउट करार दिया जाएगा. और बात दोनों बैट्समैन चौके और छक्के लगाते हुए नजर आए. कामरान अकमल का ये बहुत बड़ा छक्का था मिड विकेट पर, लेकिन उसी ओवर में उस्मान खालिद ने उन्हें बोल्ड कर दिया. सलमान बट जो है विकेट पर हैं समी असलम के आउट होने के बाद भी. शॉपिच ये बॉल था जिसको खेल दिया फाइन लेग की जानेब. चार रन हासिल किए. अच्छा आगाज इस ओवर का लाहौर व्हाइट्स के लिए. चिप किया हवा में बॉल, लॉन्ग ऑन, लॉन्ग ऑन के हाथों में, और इस तरह से उमर को वापस जाना होगा. चलिए आधा शॉट लग रहा था जिस तरीके से वो आगे बढ़े थे इस स्ट्रोक को खेलने के लिए, शायद बॉल को सही तरीके से रीड ना कर पाए. ये बिल्कुल, और ये ऐसे बैट्समैन की शॉट है जो कि बिल्कुल आउट ऑफ फॉर्म है. उन्होंने पिच और बॉल को नहीं देखा और सिर्फ बॉल को हवा में खेलने की कोशिश की, मिस टाइम किया और बड़ा ही एक आसान कदमों का इस्तेमाल. बहुत अच्छा शॉट, बॉल की लेंथ को बहुत जल्दी पिक किया. और खालिद के लिए अगर ये 30 से 40 रन तेजी से बनते हैं यहां पर. एज किया विकेट कीपर के पास से बॉल, थर्ड मैन बाउंड्री कवर. ये जो एरिया ये खाली है, अगर यहां से अच्छा ड्राइव लगाते हैं सलमान बट जो कि इनकी खूबी है, तो चार रन यकीनी हासिल कर सकते हैं. इस दफा चार्ज किया इसी एरिया में, मिड ऑफ पैर के अंदर है, स्वीपर कवर इसको रोक. या बैक ऑफ द हैंड डिलीवरी, पॉइंट लेग वाज अप इन द सर्कल, सो दे नीड बाउंड्रीज नाउ. सलमान बट ही हैज बीन आउट देयर फॉर लॉन्ग लॉन्ग टाइम. सलमान पिक दैट अप वेरी क्विकली. So welcome boundary for him and Lahore Whites. They need the runs. Easy pickings for him, and the 100 comes up as well with that. This time on the offside. Again a boundary, it's a back-to-back boundary of this match. Went down to the wire with Lahore Blues winning by one run. Is Aschima running in for his third over. Slower one this time. And that should get the treatment. One bounce into the fence, four runs. So Salman Butt now freeing his arms and getting the runs for his team. They need the runs. Not enough on the board as yet. Is Aschima playing a miss, and that's out. Yes, the finger goes up. Afridi, the umpire, and that way Amir Yameen now makes his way back to the dugout. Lahore Blues have been fantastic in this match with the ball and full toss, just short of the fielder. A misfield, and that will run away for a boundary. Wow, how could you miss that? Even 15 runs, but overall. Not really on the expensive side today. Two overs for him, giving him a 19.
driven and driven well, that will go down to the boundary. Then there is a fine leg, and then there is deep backward square leg, Ehsan Adil, and this time up in the air, played over the head of long off. Adil again. This one is tucked away. Ahmed Shahzad will get some runs here. In fact, he'll get four of them. All the paraphernalia. This one is in the air, but will fetch him four runs. Well, I would have loved to see Shane Watson batting against him. Next delivery, he pulls it around towards deep backward square leg. Bowl it tight. Bowl a good length. Out he comes. Up she goes. And in the air, is someone going to get it? Thank you very much, Wahab Riaz. The wedding anniversary boy takes the catch. Thank you. That ball stood up a bit. I think he checked his stroke in the end, Ahmed Shahzad. The ball ballooned up to mid-on. Power play khatm hone ki bhi unne parwah nahi ki. और इनफॉर्म बॉलर बड़ा अच्छा कदमों का इस्तेमाल किया स्टंप्स को कवर करते हुए डीप मिडविट के ऊपर से अच्छा शॉट खेला वन बाउंस बाउंड्री मिली उमैद इस बॉल को पुल किया दो फील्डर हैं लेकिन दोनों में इस बार हफीज ने शिगाफ डाला बड़ा बैकफुट पे कट खेला थर्ड मैन की तरफ चार रन हासिल किया हफीज ने लेट कट था सोच रहे हैं कि सिंगल्स डबल्स करें ज्यादा लंबा टारगेट नहीं है शॉट ऑफ लेंथ डिलीवरी इमामुल हक ने इसे मिड विकेट की तरफ रवाना किया बड़े शॉट ब्लूज विक्ट्री की जानिब मार्च कदमों का इस्तेमाल बहुत ही उमदा शॉट मोहम्मद हफीज का एक और होना भी चाहिए क्योंकि इंटरनेशनल क्रिकेट काफी देर के बाद वापस आई उसके साथ साथ डोमेस्टिक क्रिकेट भी काफी इंप्रूव हुई वाइड डिलीवरी लेग साइड पे फाइन लेग के जाने बढ़ गई ये बॉल वहां रियाज इस दफा लगता है कुछ ज्यादा एफर्ट करने की कोशिश गो की अच्छी बॉल थी लेकिन उतना ही अच्छे अंदाज से इसको खेल लिया लॉन्ग ऑन की जाने कहीं इस टूर्नामेंट में वेरिएशन का इस्तेमाल करते हैं स्टीप बाउंस भी करते हैं इसको हिट किया मिड विकेट के ऊपर से चार रन मोहम्मद हफीज का अच्छा जवाब और करारा जवाब उमैद आसिफ को अपने बॉटम हैंड का इस्तेमाल की 50 से अच्छा कट किया स्क्वेयर की जानेब चार रन हासिल किए बैकवर्ड पॉइंट का एरिया इस्तेमाल सेलेक्ट किया और पहुंचे 48 पे Looked out. Gonna be an interesting replay. Santalat was looking for the turn. Some lazy football.